ये ब्लॉग होने वाला है, इसको क्या नाम दे सकते हैं हम, रॉ साउंड। यस, रॉ साउंड ऑफ निंजा 1000। चलो चलो। अबे तो ये है जेवर का हाईवे, और ये ब्लॉग उस दिन का ही है जब मैं गया था वृंदावन। अगर आपने नहीं देखा तो उसको देखिए, पब्लिक रिएक्शन मिलते हुए। ले आ जाओ भैया, आ जाओ। बस ये फन है, ये कोई ड्रैग रेस नहीं है, ये बस दोस्तों का फन है। हमें अपनी लिमिटेशन पता है, और कहाँ रोकने में ये भी पता है, कहाँ खींचने में ये भी पता है। तो सब खींचने आ जाओ। तो सबसे आगे जा रही है BMW 310, उसके बाद है निंजा 300, उसके बाद है 1000। तो भाइयों को पूरा मौका दे रहा हूँ मैं, खींचे। थोड़ा बम्प है रोड में, तो इसका ध्यान रखते हुए मस्ती करेंगे हम। तो ये ब्लॉग होने वाला है, इसको क्या नाम दे सकते हैं हम, रॉ साउंड। यस, रॉ साउंड ऑफ निंजा 1000। बहुत ज्यादा मिडरास है, बहुत ज्यादा। थोड़ा सा और एक खिंचा मारते हैं। इससे ज्यादा नहीं यार, बहुत ज्यादा मिडरास है। 200 से ऊपर नहीं जाऊंगा। अभी रेंज दिखा रहा है मेरा 211, और एवरेज देखते हैं यार कितना देगा अगर हम इसको 150 प्लस में खींचते हैं। तो ये मैंने कभी चेक नहीं किया है। 150 में दिखा रहा है 10 से 12, थोड़ा सा नीचे हो रहा है एवरेज। 157 पे दिखा रहा है 7.9। तो आप समझ सकते हैं कि इन गाड़ियों को जितना तेज हम चलाएंगे ये उतना तेल पीती हैं। ऑन पेपर इसका भले एवरेज दिखाते हो कि 12, 15, 20, 25 जो भी है, वैसे तो इसका दिखाते हैं कि 18 के आसपास दिखाता है, पर 18 तो यार ये नहीं देती है। ये भाई ने दिया एक फ्लाई बाई छोटा सा। हम भाई को देंगे जरूर। हिसाब बराबर। तो हम कहाँ थे? हाँ, एवरेज पे। तो ये गाड़ियाँ देती हैं 150 के आसपास में, ठीक एवरेज दे देती हैं 10 तक का। अगर हाँ 150 से ऊपर आप जाओगे तो जैसा आप दिखाया था 150 के आगे 160, 167 पे 7.8 या 9 का ऐसा कुछ दिखा रहा था। तो बस सही है यार, 150 तक चलाओ, आपको उसमें एवरेज अच्छा मिलेगा। और हाँ, बाइक कंट्रोल में भी रहेगी यार। इतना वेट है बाइक में, तो 150 में इतना ज़्यादा विंड ब्लास्ट लगता भी नहीं है, मतलब सिंपल नॉर्मल सा लगता है। 150 से ऊपर विंड ब्लास्ट भी ज़्यादा होता है, और रिस्क तो वही है। तो बस यही कहूँगा यार कि बाइक का पावर बहुत है, लेकिन तुम्हारे अंदर कैपेबिलिटी कितनी है वो तुम्हें खुद डिसाइड करना है। जितना बाइक भागती है उतना मत भगाओ कभी भी, है ना। बाइक तो बहुत ज़्यादा भाग जाती है, भगाओ उतना ही जितना तुम कंट्रोल कर सकते हो। मैं अपनी पुरानी वीडियो में बोल चुका हूँ, और यही सबसे ज़रूरी है यार। रोड सेफ्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज जो इंसिडेंट आजकल हो रहे हैं, एक्सीडेंट जो हो रहे हैं, इसमें काफ़ी रिस्क है। ये थ्रिल जो होता है ना, ये किल कर सकता है आपको, और ये थ्रिल कुछ टाइम का ही होता है। तो भाई भी आगे मज़ा आया। कितना खींचा? 175 के आसपास। 175। पूरा आरपीएम 12 क्रॉस करके पूरा रेड। हाँ, 175 मैंने खींची 210, 215 के आसपास।
भाई से पूछने भाई ने कितनी खींची, कितनी खींची, कितनी खींची? मैंने 185। 185 खींची, बढ़िया। टॉप स्पीड कितनी है इसकी? इतनी होगी अराउंड, इतनी होगी ना? और हद मार के अगर किचन खींच कंटिन्यू खींची तो 2-3 और बढ़ जाएगी। हाँ मतलब 190 मैक्स हो सके, 190 मैक्स ना। ठीक है, 380 में 190 बहुत है यार। फोटो तो नहीं ले रहे ना, फोटो इसके आगे रुकेंगे। तो होप करता हूँ गाइस यार आपको आज का ब्लॉग पसंद आएगा। जैसे कि ये ब्लॉग तो कुछ था नहीं, बस थोड़ा सा ऐसे स्पीडिंग का था। तो बस यही है आज की वीडियो में, और अच्छा लगा आपको तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और चैनल पे नए हो तो यार प्लीज़ यार सपोर्ट दिखा के जाओ। बाकी तो आपकी मर्ज़ी, हमारा काम है मेहनत करना, आपका काम है उस मेहनत को देखना। अगर अच्छा लगा तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आपकी मर्ज़ी यार। चलिए, सी यू, बाय बाय। पब्लिक रिएक्शन क्या बोलते हैं? पब्लिक रिएक्शन बोलते हैं।